यानंतरची बातमी कोल्हापूरमधून कोल्हापूरचं भीमा कृषी प्रदर्शन सध्या आकर्षणाचा बिंदू ठरते आणि याचं कारण आहे गोलू नावाचा एक रेडा या गोलू रेड्याची उंची सात फूट आहे किंमत बारा कोटी रुपये आणि वजन दीड टन आहे त्याला पाहण्यासाठी कोल्हापूरमधल्या कर्नाटकामधल्या अनेक शेतकऱ्यांनी सध्या मोठी गर्दी केली आहे कोल्हापूरच्या भीमा कृषी प्रदर्शनामधील सगळ्यात महत्वाचं आणि आकर्षण असलेला हा भला मोठा रेडा आहे तो या प्रदर्शनामध्ये पाहण्यासाठी नागरिक प्रचंड गर्दी करत आहेत कारण इतक्या मोठ्या प्रमाणात मोठं जनावर हे याआधी कोल्हापूरमध्ये कधीही आलं नसेल आणि बेस्ट ऑफ शो या कृषी प्रदर्शनातील सगळ्यात आकर्षक हा रेडा आहे तो आपल्याला पाहायला मिळतो या रेड्याचे मालक आपल्यासोबत आहेत हे मुझे बताये हे कितने बरस का आहे कितना इसका वजन कितना आहे कैसा सब जानकारी भेज सबसे पहिले जो हमारे चैनल के द्वारा जो हमारे गोलू टू की हमारे पशुपालक भाई यानी किसान भाई है वीडियो को देख रहे हैं उनको नमस्कार करता हूं और मैं सबसे पहले अपना परिचय देव मेरा नाम नरेंद्र सिंह है पाणीपत हरियाणा से मैं आया हूं जो कि यहां पर एमपी साहब ने पशु प्रदर्शन लगवाई है।, है तो 26 से 29 तारीख तक आज उसका फाइनल हो चुका है।, है तो हमारा जो गोलू टू मुर्राबुल या रेड़ा महाराष्ट्र के उससे तो ये बेस्ट एनिमल ऑफ द शो बनाया गया है तो इसके बारे में कह सकता हूँ कि इसकी कई पार्टियों ने जो सीमन बैंक लगाए हुए हैं उन्हें दस करोड़ रुपए लगाए लेकिन इसको नहीं देना क्योंकि तो इसका जो सीमन है वो इंडिया के अंदर बहुत लागत पर है और तीन सौ रुपए पर स्ट्रा पक जाता है तो उससे काफी इनकम हो जाती है इतना वजन कितना है इसका? इसमें वजन है डेढ़ टन है इसकी ऊंचाई साढ़े पाँच और छह बीच के फुट के बीच में है लंबाई है चौदह फुट और ये कह सकते हो जो चौड़ाई है आधे के बाद इसकी चौड़ाई है इसके लगभग चार फुट के आसपास इसकी चौड़ाई है एक गोलू क्या, कितने बरस का कितने वर्ष का है? ये छह वर्ष का हुआ जो गोलू वन हुआ था वो हमारा पच्चीस साल पुराना भूल था उसी के वो ब्रिड को सुधार करते हुए पूरे देश में भारत सरकार ने दो हजार उन्नीस को मेरेम पद्मश्री अवार्ड भी दिया कैमरा मैन निलेष चवाई विजय सरकार एबीपी माता कोल्हापुर बहुत बुलेटिन मे वेल छोटे छा ब्रेक ची पहात रहा एबीपी माता